हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, एसी रिपेयरिंग के एक और वीडियो लेकर के हाजिर हुआ हूं। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि एसी में जो एरर आता है E4 का, डिस्प्ले में स्प्लिट एसी के इंडोर में और डिस्प्ले में एरर आता है E4, E2, E3, इस तरह से एरर आता है। तो आज हम E4 एरर की बात करेंगे। E4 एरर क्यों आता है और किस कारण से आता है, तो और उसे कैसे सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों, जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। आज हम इसी वीडियो में जानेंगे कि E4 क्यों आता है, उसके क्या कारण होते हैं और उसे कैसे सॉल्व किया जाता है। तो दोस्तों, बिना समय गंवाए चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम आ चुके हैं इंडोर के पास। आप देख सकते हैं इस तरह का एरर आ रहा है E4 डिस्प्ले में इस तरह का E4 आ रहा है। जब इस तरह का E4 जब आता है डिस्प्ले में, तो फिर एक कंप्रेसर इसका बंद हो जाता, कंप्रेसर नहीं चलता है। तो दोस्तों, इसके कारण क्या हो सकते हैं। यहाँ तो सही चल रहा है, इसका फैन सही चल रहा है। अब प्रॉब्लम हो सकता है इसके आउटडोर में कंप्रेसर के पास। तो या तो कंप्रेसर में कोई प्रॉब्लम है, या तो कंप्रेसर का जो कंडेंसर फैन मोटर है, मोटर में कोई प्रॉब्लम है, या तो फैन नहीं चल रहा है। तो उसके लिए हम चल के देखेंगे कंप्रेसर के पास कि उसमें क्या प्रॉब्लम है। तो हम आ चुके हैं स्प्लिट एसी के आउटडोर के पास और यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे फैन इसका सही चल रहा है। फैन इसका सही चल रहा है। अभी E4 आने का मतलब इसका होता है, या तो गैस को भी चेक करेंगे। अभी इसका कंप्रेसर भी सही चल रहा है, आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी कंप्रेसर का, और फैन भी सही चल रहा है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकता है। हम इसका गैस चेक करेंगे। अभी क्लैम्प मीटर इधर लगाते हैं। अभी 7.5 एम्पियर ले रहा है। 2 टन का एसी है, जबकि इसको 12 एम्पियर लेना चाहिए। इसका मतलब गैस का ही प्रॉब्लम है। तो फिर इसको हम गैस भी चेक करते हैं। ये हमारा प्रेशर गेज का है नीला पाइप, इसको हम यहाँ लगाते हैं। और यहाँ पे चेक करते हैं इसका प्रेशर इसका 20 का है। 20 का प्रेशर है। इसके लिए E4 आ रहा था, एरर आ रहा था। इसमें हम गैस चार्ज करेंगे अभी। तो गैस चार्ज करने के लिए हम सिलेंडर भी लेके आया हूँ। इसके साथ में एक कॉमन पाइप को यहाँ कनेक्ट करते हैं सिलेंडर के साथ। यहाँ से इसको बाल्ब को खोलते हैं। और खोलने एक बार पहले में मैं ये वीडियो बना चुका हूँ गैस चार्ज करने के लिए, लेकिन इसमें E4 आ रहा था, एरर आ रहा था। एक गैस के प्रॉब्लम से ही एरर आ रहा था। आप देख रहे हैं एम्पियर 7.6 एम्पियर, जबकि इसको 12 एम्पियर लेना चाहिए कम से कम। तो यहाँ पे गैस भी आप देख सकते हैं, गेज ये दिखा 20 का प्रेशर दिखा रहा है, जबकि इसका प्रेशर यहाँ तक होना चाहिए 60 का प्रेशर। तो इसको हम गैस चार्ज करते हैं। थोड़ा सा एयर इसका निकालेंगे, इसको बंद करेंगे, इसको गैस चार्जिंग में लगा देंगे। अभी गैस जा रहा है अंदर। और इसके साथ में एम्पियर भी धीरे धीरे आप देख रहे हैं बढ़ना शुरू हो गया है एम्पियर। अब E4 आ रहा था, इसका मतलब यही कुछ है। E4 आने का मतलब या तो गैस नहीं है, या तो कंडेंसर फैन मोटर है नहीं चल रहा है, या तो कंप्रेसर नहीं चल रहा है। यही सब प्रॉब्लम के कारण E4 का एरर आता है। अब इसको गैस चार्ज करेंगे। गैस चार्ज करने के बाद यहाँ गैस चार्ज हो रहा है। उसके बाद अभी तक सक्शन इसका ठंडा नहीं हो रहा था। यहाँ सक्शन को ऐसे पकड़ के देखेंगे, यहाँ सक्शन अभी ठंडा नहीं हो रहा है, जबकि डिस्चार्ज पूरा चिल्ड हो रहा था। गैस नहीं था, इसकी वजह से डिस्चार्ज इसका पूरा चिल्ड हो रहा था। अभी सक्शन में कूलिंग आएगा थोड़ा बाद में।
गैस को 2-3 स्टेप में, 4 स्टेप में करके डालते हैं, थोड़ा थोड़ा करके। ये गैस R22 है, आप देख सकते हैं R22 22 नंबर गैस। इसका प्रेशर हम 60 का प्रेशर देते हैं। याद रहे कि 22 नंबर गैस का प्रेशर 60 तक का देते हैं हम। यहाँ पे हाथ लगा के देखेंगे भी हीटिंग नहीं फेंक रहा है ये, क्योंकि अभी गैस उसमें अभी सिर्फ 40 का प्रेशर है। जब इसमें 50 से 55 तक का प्रेशर जाएगा उसके बाद यहाँ पे हीटिंग फेंकना शुरू कर देगा। अभी अंदर कूलिंग नहीं कर रहा है अच्छा, क्योंकि गैस इसका अभी 40 का प्रेशर हुआ है। ये सऊदी अरब का रियाद शहर है, रियाद सिटी है सऊदी अरब का। अभी आप देख सकते हैं जैसे जैसे फ्रीऑन अंदर जा रहा है वैसे वैसे एम्पियर इसका बढ़ता जा रहा है। अभी 9 एम्पियर हो गया है, 8.9 एम्पियर हो गया है। जैसे जैसे गैस अंदर जाएगा वैसे वैसे एम्पियर बढ़ता रहेगा इसका। अब यहाँ पे देख सकते हैं हाथ लगाने पर अभी हीटिंग यहाँ फेंकना शुरू कर दिया है, क्योंकि अभी गैस इसमें लगभग 45-50 के आसपास गैस चला गया है, इसलिए अभी हीटिंग फेंकना शुरू कर दिया है। और यहाँ पे हीटिंग फेंक रहा है तो अंदर भी कूलिंग करना शुरू कर दिया होगा, क्योंकि यहाँ सक्शन भी आ गया है। अभी पाइप में पकड़ के देख रहा हूँ, यहाँ पे सक्शन भी आ गया है अभी। तो दोस्तों इसका गैस चार्जिंग अभी ख़त्म हो गया है, गैस चार्जिंग हो चुका है अभी फाइनल। और यहाँ पे हीटिंग अच्छा फेंक रहा है और यहाँ पे 60 का प्रेशर आ चुका है। और एम्पियर भी हमारा लगभग 11.5-12 के एम्पियर आसपास हो गया है। तो दोस्तों अभी इसको हम डिस्कनेक्ट करते हैं पाइप को। अभी आप देख सकते हैं E4 आना बंद हो गया है। एरर जो आ रहा था डिस्प्ले पे वो एरर बंद हो गया है और AC चल रहा है, अभी अच्छा खासा कूलिंग भी दे रहा है। तो यही कारण था दोस्तों कि ये E4 एरर आ रहा था, इसमें गैस नहीं था सिस्टम में। तो मैंने गैस चार्ज कर दिया, E4 का एरर ख़त्म हो गया, अभी अच्छा खासा चल रहा है और इसमें कूलिंग भी अच्छा दे रहा है। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे अभी तक नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके।